संदिग्ध परिस्थिति में रेलवे ट्रैक पर मिला महिला का शव मिलते ही आसपास के क्षेत्र में ये सनसनी मच गई है। आपको बता दें, स्थानीय लोगों ने घटना की सूचना जायस थाना पुलिस को दी है। सूचना मिलते ही जायस थाना पुलिस और जीआरपी मौके पर पहुंची। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर जांच पड़ताल शुरू कर दी है। वहीं महिला की शिनाख्त अभी तक नहीं हो सकी है। मामला जायस थाना क्षेत्र के कासिमपुर हॉल्ट का है।